पिरेटन CS सिरप है जिसमें क्लोफेनिरामीन मैलिएट, डेक्स्ट्रोमेथोफेन हाइड्रोब्रोमाइड होता है। इसके बेनिफिट्स: सूखी खांसी में राहत। डेक्स्ट्रोमेथोफेन खांसी के रिफ्लेक्स को दबाकर सूखी खांसी से राहत दिलाता है। एलर्जी के लक्षणों में राहत। क्लोफेनिरामीन एक एंटीहिस्टामिन है जो नाक बहना, छींक आना और आंखों से पानी आने जैसे एलर्जिक लक्षणों को कम करता है। गले की खराश में आराम। खांसी और गले की जलन को कम करता है जिससे गले में आराम मिलता है। रात में बेहतर नींद। सूखी खांसी को नियंत्रित करके ये दवाई रात में सोने में मदद करती है। डॉक्टर की सलाह से ही लें।